बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं जी सब। उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम लोग भी बिल्कुल ठीक हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह से जी हमारी एक अच्छी सुबह का आगाज़ हो चुका था। यहाँ पर मैंने नमाज़ पढ़ी थी सुबह, उसके बाद मैंने किया था यहाँ पर नाश्ता। तो नाश्ते में मैंने बनाया था यहाँ पर जो था सब्ज़ियों का जो था बनाया था मैंने ऑमलेट। सिर्फ मैंने ऑमलेट ही लिया था और साथ में मैंने थोड़ी सी कॉफ़ी ली थी। तो बहुत ही मज़े का था। इसकी पूरी रेसिपी जो है वो आपको शॉर्ट पे मिल जाएगी अगर आपने देखनी है तो। शॉर्ट पे वैसे शायद आप लोगों ने देख भी ली हो, तो आप लोग शॉर्ट पे देखें। इतने मज़े का बना हुआ था जैसे कि बिल्कुल केक होता है। इसके अंदर मैंने डाला था थोड़ा सा बेसन, 2 अंडे। और पूरी रेसिपी जो है ना वो आप उस पर शॉर्ट पे देखेंगे तो आपको पता चल जाएगी। तो जी यहाँ पर मैं जा रही थी ज़ीशान को ड्रॉप करने के लिए। और जैसा कि हर वक्त आपको बताना होता है कि यहाँ पे वेदर कैसा है, क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा, वेदर की अपडेट देनी होती है। तो आज भी ये देखें, अभी मतलब ये कि ठंड नहीं है इतनी, लेकिन मैंने आप देख रहे होंगे कि मैंने जैकेट पहनी हुई है। क्योंकि अगर आप गाड़ी से नीचे उतरोगे, कुछ भी करना है आपने, गाड़ी से उतर के घर के अंदर भी आना है, तो इतनी बारिश हो रही होती है, या तो आपके पास अम्ब्रेला हमें ना हमेशा होनी चाहिए, तो या फिर आपने ऊपर से कुछ ऐसी चीज़ पहनी हो जिससे आप अपने आप को कवर कर लो। क्योंकि उसके ऊपर कैप भी होती है, आप कैप सर पे कर लेते हो। तो आप जल्दी से गुजर के जहाँ पे भी आपने मार्केट में जाना है, यहाँ जहाँ पे भी जाना है आपने चले जाना है। तो उसके बाद मैं आई थी घर, और घर आके मैंने बनाए थे, ये देखें यहाँ पर मैंने बनाए थे ये बच्चों के लिए स्पेशल रेसिपी मैंने बनाई थी, चीज़ी पोटैटो बॉल्स। ये मैंने बनाए थे बच्चों के लिए। तो जैसा कि मैंने पहले बताया 1-2 वीडियो में कि बच्चों के लिए कोई ना कोई छोटी छोटी रेसिपीज़ मैं साथ साथ बताती जाऊंगी। लंच बॉक्स में आप दे सकते हैं। तो मैंने तो इसके साथ कुछ और भी एक्सपेरिमेंट कर लिए थे, इन्हीं यानी कि जो मैंने बनाए थे, ये बॉल्स बनाए थे, चीज़ी बॉल बनाए थे, इनके साथ मैंने कुछ और भी एक्सपेरिमेंट कर लिए थे। तो ये आप बच्चों को 1 से 2 जो हैं, जितना आपके बच्चे मतलब खा सकता है बच्चा, उतने आप उसको डाल के दे सकते हैं, लंच बॉक्स में दे सकते हैं। तो इसमें पोटैटो साइड आपने पहले बॉईल किए हुए हैं, आपने जो स्पाइसेस मैंने डाले हैं वो मैंने ज़्यादा तेज़ वाले नहीं डाले, क्योंकि अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हम ज़्यादा इनको स्पाइस जो है ना ज़्यादा मतलब स्पाइसी नहीं करेंगे। क्योंकि मैंने इसमें सब्ज़ मिर्ची वगैरह बिल्कुल भी नहीं डाली, धनिया थोड़ा सा डाला है, और बाकी नॉर्मल जो है ना बिल्कुल लाइट से वो स्पाइसेस मैंने डाले हैं इसके अंदर। तो इसके बाद इसकी ये थोड़ी सी हम स्लरी बना लेंगे जो कि मैदे के साथ बनाएंगे। और इसको थोड़ा सा अच्छा करने के लिए, टेस्ट अच्छा आ जाए इसका, इसमें हम थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी जो है ना चिली फ्लेक्स डाल देंगे, ताकि वो ऊपर जब हम लगाएं और खाते हुए हमें ये ना कि बिल्कुल ऊपर से फीका फीका लगे। क्योंकि इसके बाद हम डालेंगे ब्रेड क्रम्स में। आप देख रहे हैं सबसे पहले मैं इसकी कोटिंग करूँगी इस स्लरी में, उसके बाद मैं इसको डालूंगी ब्रेड क्रम्स में। और ब्रेड क्रम्स के साथ हम अच्छी तरह इसको कोट करके जो है ना तो करते जाएंगे, हम इसको साइड पे करते जाएंगे एक एक को आराम से। तो ये देखें यहाँ पर मैंने 4 बनाए थे, बड़े बड़े मैंने बना लिए थे ज़्यादा। मैंने कहा टाइम ना वेस्ट, और वैसे भी आपको पता है कि चीज़ को अंदर कवर करने के लिए थोड़ा सा मतलब उसको सही कवर करना, वरना वो बाहर निकलने लग जाती है। अच्छा, यहाँ पर मेरे से एक गलती सिर्फ ये हो गई थी कि वैसे तो ब्रेड क्रम्स आपने देखा है होममेड ब्रेड क्रम्स थे, और ये मैंने आज ही बनाए थे ब्रेड के 2-3 स्लाइसेस लेके, क्योंकि मुझे ज़रूरत थी ब्रेड क्रम्स की। तो यहाँ पर आप लोग मुझे बताएंगे कमेंट्स करके कि मैंने क्या थोड़ी छोटी सी गलती की थी। यहाँ पे आप चीज़ देख रहे हैं अंदर से, इसमें क्या गलती मैंने किया, आपने मुझे कमेंट करके बताना है इसके बारे में कि मैंने क्या गलती किया, ताकि मैं आप कमेंट पढ़ूंगी तो मुझे पता चलेगा कि मैंने क्या गलती की थी। तो वैसे तो ये जो थे ना ब्रेड क्रम्स, ये मतलब ये नहीं है कि वो कोई ब्लैक उनकी ये कोई ब्लैक होने की उनकी बात नहीं है, लेकिन आपने मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना है कि मैंने क्या गलती यहाँ पे की थी। एक छोटी सी मिस्टेक मैंने की थी, तो लेकिन उससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मैंने की है, लेकिन मैं आप लोगों से पूछ रही हूँ कि मैंने क्या मिस्टेक किया। तो यहाँ पर ये देखें हमारे चीज़ी बॉल्स माशाल्लाह से रेडी हो चुके थे। बच्चों को दें, लंच में दें, घर में दें, आप खुद खाएं। तो अच्छा, उसके बाद ये शाम का टाइम था। मैं हमेशा शाम के वक्त ना कोई ना कोई ऐसी ड्रिंक पी रही होती हूँ जो आपको रात को आराम से नींद आ जाए। अगर आपने दिन में कुछ भी खाया हुआ है ना तो आपका गला वगैरह सब अच्छा हो जाता है। और वैसे भी इस तरह की ड्रिंक से जो ना मतलब ये तो नहीं हो सकता कि हम बिल्कुल स्लिम और स्मार्ट हो जाएं, लेकिन ये चीज़ें अफेक्ट करती हैं आपकी सेहत पे अगर आप इस तरह की चीज़ें यूज़ करते रहते हैं। क्योंकि हम लोगों के खाने भी आप लोगों को पता है कि किस तरह के होते हैं। हम लोग जो खाने खाते हैं ऑयली वगैरह होते हैं, बगैर ऑयल को तो हम खाने नहीं खा रहे होते ना। तो अक्सर हमारे खानों में ऑयल वगैरह होता है, जितना भी हम काम यूज़ करें तो उसके लिए अच्छा होता है। तो यहाँ पर ये मैं पीने लगी थी अपनी जो मैंने बनाई थी, ग्रीन टी बनाई थी। अच्छा टेस्ट होता है, बहुत ही मज़े का टेस्ट होता है, मुझे बहुत मज़े का लगता है। तो यहाँ पर ये ज़ीशान ने मुझे ज़बरदस्ती एक बिस्किट दिया कि मम्मा मैं नए लेके आया हूँ तो आप भी ट्राई करें। तो मुझे मजबूरी में ये ट्राई करना पड़ रहा था। फिर मैंने सोचा कि वो नाराज़ हो जाएगा, पहले कश्यप को कहता रहा ट्राई करो, उसने नहीं किया, फिर उसने मुझे बोला। तो वो कहते हैं ना माँ तो चाहे अब खा के वज़न ही बढ़ाने वाली बात है, लेकिन ये है कि माँ माँ होती है। मैंने कहा वो बेचारा कहेगा कि मैं कह रहा हूँ तो कोई भी ट्राई करके नहीं मुझे बता रहा कि कैसा है। मैंने उसे कहा अच्छा चलो, मुझे ज़बरदस्ती कहता है कि मुझे खा के बताएं कि कैसा है। मैंने कहा चलो मैं ट्राई करके आपको बताती हूँ कि ये कैसा है।
ये तो अभी हमने नाश्ता वगैरह कर लिया, नमाज़ पढ़ी, कुरान पाक पढ़ा है, नाश्ता कर लिया। और बाहर का वेदर देखें कितना नाइस। वैसे तो वेदर है क्योंकि बारिश नहीं हो रही, तो बारिश हो रही हो फिर तो बहुत गंदा हो जाता है ना। ये देखें कल बारिश हो चुकी है, रात को भी शायद हुई हो थोड़ी बहुत, लेकिन इस वक्त वेदर इतना नाइस है, इतना प्यारा है ना, यकीन करें। बस अभी निकलना है, ज़ीशान को छोड़ने के लिए जाना है। तो मैंने कहा आपको वेदर दिखा दूँ कि वेदर की क्या सूरत हाल है। सुबह सुबह वेदर बहुत नाइस है इस वक्त, पर ये है कि बारिश ना हो, लेकिन जिस तरह बादल बने हुए हैं ना तो बारिश तो ज़रूरी होगी फिर। ठीक है जी, तो देख ले पत्ते कैसे उड़ रहे हैं और वेदर कैसा है। तो अभी मैं निकल चुकी हूँ घर से, जैसे कि मैं सुबह बता रही थी कि बादल बने हुए हैं। अभी बारिश तो स्टार्ट नहीं हुई वैसे प्रॉपरली, थोड़ी थोड़ी मैं फील हो रही है कि होगी बारिश, लेकिन वेदर देख ले किस तरह पत्ते उड़ रहे हैं और क्या बना हुआ वेदर जो है ना। तो अभी जा रही हूँ ज़ीशान को ड्रॉप करने। अच्छा जी, तो इधर मैं आ चुकी थी, ज़ीशान को ड्रॉप कर आई थी स्कूल में। घर आई हूँ, घर आके ये देखे मैंने अपने लिए चाय बनाई थी, नाश्ता किया है। कोई ख़ास इतना नाश्ता नहीं किया था, तो बस ये चाय बनाई थी और साथ में पता नहीं मुझे लगता मैंने कोई एक बिस्किट लिया था। तो बस यही मेरा नाश्ता था, उस वक्त मैंने नाश्ता किया है। तो उसके बाद ये थोड़ी सी ग्रोसरी आई हुई थी, साथ में ये देखें कोकोनट वाटर भी आया हुआ था, और इसके अंदर जो है ना कलेजी है, जो आज मैं स्पेशल रेसिपी आप लोगों से शेयर करूँगी। ठीक है, तो यहाँ पर ये देखें मैंने सारा चूल्हा वगैरह, सिंक, हर चीज़, सारा किचन वगैरह सब कुछ साफ़ कर लिया था। उसके बाद मैंने आने के बाद तो ज़ीशान को जब ड्रॉप करके आई हूँ, तो ये यहाँ पर आप लोग शायद अक्सर मेरी वीडियो में आप लोगों को, आज मैं आप लोगों से ये बात कर रही हूँ कि नज़र आता होगा कि ये शायद ये जो इसके बटन है चूल्हे के शायद गंदे हैं, लेकिन ये स्टोव के बटन जो है गंदे नहीं है, क्योंकि जब हम इस घर में मूव हुए थे तो ये ऐसे ही ऊपर से जले हुए से नज़र आ रहे थे। तो अभी भी ये ऐसे ही जले हुए से नज़र आते हैं। वैसे चूल्हा तो देख लें मैं हर रोज़ माशाल्लाह से बड़ा साफ़ करती हूँ, लेकिन ये है ही ऐसे। तो मैंने कहा चले आज मैं आप लोगों को ये भी बता देती हूँ। अच्छा, ये ना कल मैंने बनाए थे पकोड़े बनाए थे, वेजिटेबल पकोड़े बनाए थे, हस्बैंड की फरमाइश पर कि उन्होंने कहा कि पकोड़े बनाओ। ये मैंने बनाए थे, अभी तक देखे पड़े हुए हैं। तो कश्यप ने थोड़े से लिए हैं, उन्होंने भी लिए थे, मैंने थोड़े से लिए थे, बस अभी भी पड़े हुए हैं ये। तो साथ ही ये देखें मैंने कहा फ्रेश कोकोनट वाटर आया ना, तो फ्रेश मैं पी लेती हूँ, बाद में मेरा दिल नहीं इतना करता पीने को। तो मैंने कहा चले मैं भी थोड़ा सा ना ट्राई करती हूँ। कोकोनट वाटर कहते हैं कि बहुत अच्छा होता है हेल्थ के लिए, तो अभी मैंने कहा फ्रेश आया हुआ है तो अभी मैं पी लेती हूँ। अच्छा, यहाँ पर ना आज मैं आप लोगों से शेयर करने लगी हूँ, ये मैंने सारी तैयारी करके रखी है। कलेजी की रेसिपी मैंने पहले भी दी हुई है। वैसे तो मैं कई दफ़ा अपने तरीक़ों से बनाती हूँ, लेकिन मैं दूसरी से तीसरी दफ़ा जो है ना ये जो रेसिपी है ये मैं बनाने लगी हूँ बाबा फ़न RRC का जो है ना कुकिंग का जिनका चैनल है, उनकी एक दफ़ा मैं रेसिपी देख रही थी तो मुझे बड़ी अच्छी लगी। वैसे भी आप परफेक्ट नहीं होते, आप किसी से भी अच्छी बात सीख सकते हैं, अच्छी चीज़ सीख सकते हैं। तो मुझे उनकी ये रेसिपी ना मैरिनेट करके पहले जो है ना इसको रखें अगर कलेजी को, तो बहुत ही मैं कहती हूँ मैं जो बनाती थी ना उससे ज़मीन आसमान का फ़र्क था। कोई स्मेल नहीं आती, कोई कुछ नहीं आती, क्योंकि जब आपको इसको मैरिनेट करके पहले रख देते हैं ना तो उससे उसकी जो स्मेल वगैरह होती है ना वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाती है। ये देखें, उसके लिए मैं स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को बताती जाती हूँ। यहाँ पर सबसे पहले मैंने 2 से 3 टेबलस्पून जो थी ना यहाँ पे योगर्ट ले ली थी। ज़्यादा मैंने योगर्ट नहीं ली थी, क्योंकि ये जब आप डालते हैं ना बाद में तो फिर वो बहुत ज़्यादा पानी छोड़ने लग जाती है। और बहुत से लोग जो मतलब कुकिंग के एक्सपर्ट है उन्हें पता है कि कलेजी को अगर ज़्यादा से ज़्यादा पकाएं ना तो वो हार्ड हो जाती है, क्योंकि इसका भी एक टाइम होता है जितने टाइम तक यानी कि इसको पकाना चाहिए। अच्छा, इसमें जो है ज़ीरा और जो है धनिया का पाउडर और काली मिर्चें हैं, तो ये मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। और साथ ही इसके ये देखें मैंने यहाँ पर ले लिया नमक, ले लिया अदरक लहसुन का पाउडर ले लिया है। यहाँ पे ये साइड में होममेड मसाला है थोड़ा सा मेरे पास, जो मैंने घर बना के रखा हुआ है। और इस होममेड मसाले की मैंने ना जो रेसिपी आप लोगों से ना शेयर भी की हुई है कि मैंने कौन कौन सी चीज़ें इसके अंदर डाली थी और मैंने कैसे बनाया था। तो ये भी आप अगर देखेंगे मेरी वीडियो में निकालेंगे तो आपको मिल जाएगी मेरी ये वीडियो वहाँ से। तो वैसे अगर कहेंगे तो मैं लिंक भी लगा देती हूँ यहाँ पर। ये देखें ये सारी चीज़ें मैंने इसके अंदर डाल दी हैं। इसको हम अच्छी तरह मिक्स करेंगे, लेकिन मिक्स करने से पहले सबसे जो मेन चीज़ है ना, जो मैं कहती हूँ कि इसकी जो है ना बिल्कुल ही मतलब इसकी स्टोरी जैसे कहते हैं बदल जाती है। मतलब ये जो डालते हैं ना इसके अंदर लेमन जूस है। ये उनकी रेसिपी में तो मैंने नहीं देखा था कि उन्होंने लेमन जूस नहीं इसके अंदर ऐड किया था, लेकिन ये इसमें मैं हमेशा लेमन जूस ऐड करती हूँ और इससे इसका इतना अच्छा और मज़े का टेस्ट आता है। और आपकी जो कलेजी है ना वो मतलब गलने में भी टाइम नहीं लगाती, बड़ी जल्दी गल जाती है और इतना टेस्ट क्या ही मज़े का होता है। अच्छा, ये सारी चीज़ें मैंने डाल के मिक्स करके उसको मैरिनेट करके रख दिया है।
और दूसरा ये मैं इसमें स्टेप, मेरा जो चेंज स्टेप है वो उन्होंने तो वैसे बताया था कि प्याज़ों को आप मतलब बिल्कुल उनका बारीक पेस्ट बना लें, उसके बाद मसाला बनाएं। लेकिन इसमें भी बहुत ज़्यादा ज़मीन आसमान का फ़र्क आ जाता है कि अगर आप प्याज़ों को पहले थोड़ा सा ब्राउन कर लें और उसके बाद उनका पेस्ट बना के डालें तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। क्योंकि कलेजी में वैसे ही आपको पता है कि थोड़ी थोड़ी स्मेल होती है, लेकिन अगर आप कच्चे प्याज़ों से मसाला बनाते हैं तो फिर थोड़ी थोड़ी आ रही होती है। अगर आप प्याज ब्राउन करके फिर उनका मसाला बना लें, मतलब उनको बिल्कुल पेस्ट बना लें, उसके बाद ऐड करें तो इसका जो है ना गेम चेंजर जो पॉइंट है, एक तो लेमन जूस और एक ये जो है ये प्याज़ों का मसाला, तो ये बहुत ही इसमें ना चेंज लेके आता है इसकी रेसिपी में। और रेसिपी को 4 चांद लग जाते हैं। बिलीव में इतने मज़े की कलेजी थी। मैं बहुत कम खाती हूँ, तो अक्सर बता भी रही होती कि मैं वेजिटेरियन हूँ, तो गोश्त वगैरह इतना ज़्यादा शौक से नहीं खाती। लेकिन यह है कि कलेजी तो मैं बहुत ही कम खाती हूँ, शायद कभी कभी खाती भी नहीं अगर घर में बने तो। लेकिन यह है कि इतने मज़े की थी कि मैंने भी 5 से 6 स्लाइस जो थे ना, 5 से 6 पीस जो थे ना इसके कलेजी के मैंने भी खा लिए थे, यानी कि मुझे भी बहुत मज़े की लगी थी। अच्छा, यहाँ पर जो उसमें से ऑयल बचा है उसके अंदर ही मैंने अदरक लहसुन और सब्ज़ मिर्चों का पेस्ट डाल के उनको हल्का सा मैंने सौते कर लिया। उसके बाद ये जो मैंने पेस्ट बनाया हुआ है प्याज़ों का, ये मैं इसके अंदर ऐड करूँगी। इसके प्याज़ों की आपको पता है कि प्याज़ों को जब ब्राउन कर लेते हैं तो उनकी स्मेल कितनी अच्छी होती है। यकीन करें, मैं पेस्ट डाल रही हूँ, इतनी अच्छी स्मेल है। और अदरक लहसुन के अंदर जब मैंने ऐड किया तो इसकी स्मेल जो है ना और भी माशाल्लाह माशाल्लाह ना मतलब बहुत अच्छी आ रही है। तो जितनी देर में मैं ये चीज़ें ऐड कर रही हूँ, इतनी देर में आप लोग जो मेरे बहन भाई मेरी वीडियो देख रहे हैं, आप जल्दी से मेरे चैनल को, पहले न्यू आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर पहले से देखते हैं तो जल्दी से देखते ही फ़ौरन लाइक कर दिया करें वीडियो को। तो अगर हो सके तो दूसरों को शेयर भी कर दिया करें, ताकि अगर मैं आप कोई चीज़ मेरी वीडियो से सीखते हैं तो इससे दूसरे लोग भी फ़ायदा उठाएं, और वो भी मेरी वीडियो से कोई भी अच्छी बात, अच्छी चीज़, अच्छी रेसिपी कुछ भी अगर वो सीखते हैं तो मेरे लिए ये बड़ी बात होती है। और अगर आप अच्छा सा कमेंट कर देते हैं, साथ ही तो लाइक कर देते हैं, तो मुझे मोटिवेशन मिलती है इससे। और सब्सक्राइब कर देते हैं तो फिर तो बात ही क्या है, फिर तो आप अपना हक ही अदा कर देते हैं कि अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो साथ ही आपने सब्सक्राइब भी कर दिया, फिर तो बहुत ही अच्छी बात है। अच्छा, यहाँ पर ये देख लें, अभी मसाला हमारा तैयार हो रहा है। यहाँ पे क्योंकि मैंने उसमें हल्दी ऐड नहीं की, हल्दी मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। और थोड़ा सा कोई भी मसाला जो अगर आप उसको थोड़ा टेस्ट और उसका अच्छा करना चाहें तो थोड़ा सा मसाला मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है, ताकि कलेजी जो है ना खाने में मज़े की लगे। और यकीन करें इतने परफेक्ट मसाले थे ना, मैं खुद हैरान थी। नमक, मसाले, मतलब हर चीज़ इतनी परफेक्ट थी। अभी तैयार होने के बाद आप देखेंगे कि कितनी अच्छी लग रही थी। और टेस्ट तो मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि इतने मज़े का था, इतने मज़े का था कि मैं आपकी सोच है, बहुत ही मज़े का टेस्ट था। तो यहाँ पर आप मसाले की लुक से ही देख रहे हैं कि मसाला कितने मज़े का लग रहा है। अच्छा, अब मसाला तैयार हो गया। अब इसके अंदर हम जो मैरिनेट हमने की हुई है कलेजी, ये हम डाल देंगे इसके अंदर और इसको अच्छी तरह से मिक्स करके तो इसको हम अब कवर करके तकरीबन 10 मिनट के लिए इसको बिल्कुल स्लो नहीं, यानी कि स्लो से मीडियम पे ना इसको हम कवर करके रख देंगे 10 मिनट के लिए, ठीक है। तो ये देख ले माशाल्लाह से। अब ना इसको हमने अच्छी तरह मिक्स कर दिया। मिक्स करके अब हम इसको ना 10 मिनट के लिए, जैसे कि मैं बता रही हूँ, हम इसको कवर कर देते हैं। 10 मिनट के बाद हम इसको चेक करेंगे, तो चेक करने से ही पता चल जाता है। ये देखें 10 मिनट के बाद मैंने इसको उठाया है और इसका खुद ब खुद जो है ना योगर्ट ने पानी जो है ना छोड़ दिया। हालांकि आपने देखा कि मैंने इतनी ज़्यादा योगर्ट नहीं डाली, सिर्फ 2 टेबल स्पून से थोड़ी सी ऊपर थी, बस तकरीबन इतनी डाली थी मैंने। और उससे भी देख ले कितना उसने पानी छोड़ दिया था। लेकिन यह है कि अब मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। पानी ऐड करके तकरीबन इसको 10 मिनट के लिए, मैं देखें मैंने बिल्कुल ही थोड़ा सा डाला है, से 2 से 3 टेबल स्पून तकरीबन मैंने पानी इसके अंदर ऐड किया। और अब इसको मैं दोबारा से 10 मिनट के लिए कवर कर दूंगी। और अब हमारी तकरीबन ये रेडी हो चुकी है। अब मैं इसको चेक करूंगी एक दफ़ा निकाल के बाहर, क्योंकि बहुत गर्म है, ऐसे तो आपको पता नहीं चलता कि गल गई है या नहीं गल गई। अभी हम इसको थोड़ी सी निकालते हैं और इसको चेक करते हैं कि गली है या नहीं गली। तो ये देखिए, अभी हम चेक कर लेते हैं। ये देखें यहाँ पर, ये देखें, हाँ वैसे गर्म भी है, लेकिन यह है कि बड़ी जल्दी से टूट गई है। इसका मतलब है कि कलेजी बिल्कुल परफेक्टली गल गई है। और कई दफ़ा ऐसे होता है कि आप पकाते रहते हैं। आपको, मेरे साथ पहले ऐसे होता था कई दफ़ा ना, तो क्योंकि आपको इतने एक्सपीरियंस नहीं हर चीज़ में होते, बंदे से गलतियाँ होती ही रहती हैं और इंसान हमेशा अपनी गलतियों से ही सीखता है। तो मैंने खुद भी नोटिस किया था। वैसे मैंने इधर उधर से सुनी हुई थी, जिस तरह लोग बात कोई ना कोई कर रहे होते हैं, कभी बात हो जाती है कि कलेजी को अगर ज़्यादा पकाएं तो मतलब वो बड़ी सख्त हो जाती है। तो मेरे साथ ये हुआ पहले के शुरू में 1-2 दफ़ा ऐसे हुआ था कि मैंने पकाती रही उसको, मतलब छोड़ दिया उसको हल्की आंच पे, काफ़ी देर पड़ी रही। अब तो मैं पास खड़े होकर बना रही थी इसको,
तो ये देख ले माशाल्लाह माशाल्लाह से हमारी कलेजी लुक में कितनी अच्छी है। और मज़ा मैं खुद आप लोगों को बता रही हूँ कि बहुत ही मज़े की थी। हमने सजा दी है, संवार दिया है। और कोई भी चीज़ जब सजा संवार के पेश करते हैं ना तो देखने वाले को वैसे ही भूख लग जाती है, क्योंकि कोई भी चीज़ अगर आपकी आंखों को अच्छी लग रही है ना तो वो खुद ब खुद आपका दिल करेगा, आप उसको खा के चेक ज़रूर करेंगे एक दफ़ा। तो वो बात है कि इसको मैंने इतना सजा दिया, इतना संवार दिया, हालांकि घर में खाना था, लेकिन आप लोगों के लिए भी और अपने दिल की तसल्ली के लिए भी मैंने इसको सजाया संवारा है। और देखने में इतनी मज़े की लग रही है और खाने में तो सच में बहुत मज़े की थी। और आप लोगों ने ज़रूर बताना है कि आप लोगों को मेरी ये रेसिपी कैसी लगी है। बड़ी मेहनत से मैंने बनाई, आप लोगों ने लाइक भी करना है, शेयर भी करना है। और जो नए देख रहे हैं उन्होंने मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना है आप लोगों ने काइंडली। तो अच्छा ये देखें, मैं लेके आई थी कि अपने लिए ये हस्बैंड लेके आए थे नान, तो फ्रेश नान, मज़े के बड़े गरम गरम नान थे। तो मैंने गरम नान देख के मेरा दिल किया कि मैं ना चेक करती हूँ कि क्या मतलब टेस्ट में कैसी है। तो बहुत ही मज़े की थी। ये देखें आप लोगों के लिए एक बाइट है, आप लोग खाएं। तो मैंने तो खाई थी, मुझे तो बहुत मज़े की थी लगी। आप लोगों ने ज़रूर बताना है कि आप लोगों को कैसी लगी है। तो मेरी आज की वीडियो यहीं तक थी। आई होप आप लोगों को अच्छी लगी होगी। आगे मैं आप लोगों को अपने कपड़े दिखा रही थी, एक सूट, क्योंकि मैंने प्रेस करके रखा था वो सूट, क्योंकि मैं जा रही थी अपनी दोस्त के घर। नेक्स्ट डे मैंने जाना था अपनी दोस्त के घर मिलाद पे, तो उनका गिफ्ट वगैरह लिया था, वो मैंने पैक किया। और उसके बाद मैं अपने कपड़े प्रेस कर रही थी। आगे आप देखेंगे कि वो मेरे कपड़े जो मैंने प्रेस किए थे जाने के लिए वो मेरे कपड़े होंगे। तो आई होप आप लोगों ने आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अल्लाह ताला सबको अपने घरों में खुश और आबाद रखे। अल्लाह ताला हमारे घर में भी सबको खुश और आबाद रखे और अल्लाह ताला सबकी जायज़ हाजात को पूरा करे। तो मुझे नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से व्लॉग के साथ फिर मिलेंगे। ओके बाय, अल्लाह हाफिज़।